मेरे भाई वीडियो को एंड तक देखना, एकदम फनी वीडियो है भाई। रुको जरा सब्र करो। देखो भाई ये कहाँ जा रहा है। लिफ्ट ले बोला तो कोई गाड़ी वाला देखो भाई ये लिफ्ट का इंतजार कर रहा है, कोई आ जाए तो बैठ कर चला जाऊंगा। ओ यार देखो किसकी तगड़ी कितनी निगाह है। देखो भाई गाड़ी आ रही है। हाँ गाड़ी आती अब लिफ्ट मिल जी। अब ये कौन है बे? अरे यार, ओ भाई ये मुझ से पीछे मतलब मेरा लिफ्ट मिल। ये इससे पीछे है। देखो भाई ये लिफ्ट में इसको गाड़ी में बैठा लेगा मेरे भाई। देखो भाई पीछे तो भाई यार इसको तो गिरा दिया यार। अरे यार देखो इसको भाई बाइक में गिरा दिया यार, इसको चोट लग गई।